तो गाइस वेलकम हो चुका है आपको अपन लोग की करने मजेदार वीडियो के अंदर। तो वेलकम टू द के47 गेमर चैनल्स। तो आज की इस वाली वीडियो के अंदर हम लोग खेलने जाने हैं रॉब्लॉक्स, लेकिन इसके अंदर मैं घास को कट कर हमें विंस वगैरह कलेक्ट करनी होगी। एंड यहाँ पर साइकिल साइड पे खड़ी होगी एंड साइकिल पे पास जाकर साइकिल के ऊपर बैठना होगा एंड साइकिल के ऊपर बैठकर हमें स्पीड को इंक्रीज करना होगा। जैसे हम स्पीड को इंक्रीज करेंगे ना वैसे ही गाइस मजा आ जाएगा। विंस के स्पीड को इंक्रीज करने से हम जल्दी जल्दी अपनी घास को काट पाएंगे और हमें विंस मिलेगी। विंस से हम ओपी पेट्स को अनलॉक करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। देख सकते हैं हमें स्पीड को क्लिक करके फिर स्पीड से बढ़ाना है, कर करके मेरे को ट्रेनिंग लेनी होगी। यहाँ से जैसे मैं क्लिक करूँ मेरी 1+ हो रही है स्पीड, तो इसी तरह क्लिक करके मैक्स होना है मेरे को। देख सकते हैं क्लिक टू स्पीड से भरने वाली है। अभी मेरे को 2 मिल जाएंगी अगर मैं थोड़ी देर करने के बाद मेरी न्यू साइकिल अनलॉक हो जाने वाली है। देख सकते हैं मेरी देख सकते हैं 60 विंस तो हो ही चुकी है। उम्मीद है 60 स्पीड हो चुकी है ऑलरेडी। तो 100 विन करने के बाद उठते हैं साइकिल से। बहुत ज़्यादा मजा आ रहा है साइकिल को चलाने का। 87 हो चुकी है, 90 डायरेक्ट, मेरी स्पीड 100 होने ही वाली 100 है। कंप्लीट हो चुकी है। अभी उठते हैं साइकिल से, चल के खेती बाड़ी करते हैं। इसके जो कि घास है इसको काटते हैं। अभी देखते हैं कितनी स्पीड से, देखो कितनी तो इंक्रीज हो चुकी है मेरी स्पीड। पहले से कितनी ज़्यादा इंक्रीज स्पीड हो चुकी है मेरी। पहले थोड़ी बहुत स्पीड थी, अभी इतनी स्पीड से काट रहा हूँ ना कि ये जो गेम वाले है ना इसको ना प्रो बोलते क्योंकि AK47 इज़ अ प्रो। तो गाइस कमेंट में #प्रो स्पैम कर दो मेरे लिए, साथ में AK47 भाई क्या बोल सकता है क्या। मेरे को मिल चुका और है लाइक एंड सब्सक्राइब करना तो मत भूलेगा। इस विन से हमें इस मंथ के अंदर 50 जो कि है सब्सक्राइबर्स को गेन करना होगा। हाँ गाइस 50 सब्सक्राइबर्स के साथ साथ लाइक चेक तो देना। 10 लाइक करते हैं। 1 विन तो आ चुकी है मेरे पास। ऐप को खोलते हैं जल्दी से एंड कॉमन ना मिले बस, बाकी जो मर्जी तो अनकॉमन भी तो चलेगा। खोल देता हूँ एंड ये हो रुका है ओपन और ये कॉमन ही दे दिया मेरे को। कितना बुरा करते हैं आगे हमारे। चलो कोई नहीं, इससे काम चलाते हैं। शॉप में चल के देखता हूँ क्या अच्छी चीज़ है। शॉप में तो अरे सभी कुछ रॉबक्स से दे रहे हैं। मैं गरीब हूँ, शॉप में तो हमें मैं मिला जिसकी नहीं। वजह से कौन ला सकता है। यार गाइस गिफ्ट मजा कर लेते हैं, कुछ भी नहीं है मेरे लिए तो अभी मैं यहाँ पे तो है ना, देख सकते हैं 76 स्पीड। तो जल्दी से क्लेम क्लिक करते हैं एंड 75 3 विंस मिल चुकी है मेरे को ऑलरेडी। एंड अभी पर्स वगैरह को खोलने का वक्त आ गया। अच्छा चलो एक एक करके मैंने खोला पहला पैड एंड रियर मिल चुका है। एक्सपीरियंस मिलने वाला देख लेना, एक और खोलते हैं रॉब्लॉक्स। और अभी रियर मिल चुका है। अभी देखते हैं एक और खोलते हैं लास्ट वन से क्या मिलता है। चलो अनकॉमन मिल चुका है, कोई बात नहीं, कॉमन से तो अच्छा ही मिला ना। कोई बैच करते हैं, देख सकते हैं तीनों पीओपी पैट्स एक्टिव कर लिए अभी हैं। मेरे पास तीन पैट्स हो चुके हैं। नहीं कर सकते वरना अभी सारे के सारे पावर ये कर लेते हैं। एंड ये साइकिल के ऊपर चलते हैं एंड यहाँ पे स्पीड को अपनी इंक्रीज करते हैं जल्दी से जल्दी। हमें 4 या 500 स्पीड करनी है, फिर ये साइकिल से उठना है। साइकिल चलाओ, क्लिक क्लिक करके साइकिल चलाओ पते वाली। हाँ जब तक मैं स्पीड को कर रहा हूँ इंक्रीज तो लाइक चेक ठोक दो। एंड ये मेरा एक सब्सक्राइबर भी मेरे साथ आके बैठ चुका है यार गाइस, इसने मेरे को बोला बिग फैन बाय। देख सकते हैं मेरी 400 स्पीड होने वाली है बातों बातों में, बहुत निकली 400 स्पीड की। और अभी भी साइकिलिंग करने का मन कर रहा है, साइकिल से उठने का मन ही नहीं कर रहा। क्लिक कर ही जा रहा हूँ लेकिन साइकिल का जो मजा है ना अपना ही है। और अभी देख सकते हैं गाइस मेरी 6K स्पीड हो चुकी है। देखा इतने ज्यादा प्रो प्लेयर कहाँ मिलने वाले हैं, तो इसीलिए कहता हूँ सब्सक्राइब करके रखो AK47 गेमर को
आज क्या एक चैलेंज देने वाला हूँ मैं आपको। कौन जीता है, बॉयज या गर्ल? अगर आप गर्ल देख रही हैं तो हैशटैग गर्ल स्पैम कर दो, अगर बॉय देख रहा है तो हैशटैग बॉय स्पैम कर दो, ताकि मेरे को पता चले कौन लोग मेरी वीडियो को ज़्यादा देखते हैं। और मेरे पास 35 विंस भी हैं, तो जल्द से सबसे महंगा 32 विंस वाला एग खोलते हैं। हम नया खोल दिया एंड अच्छा मिल गया, लेजेंडरी मिल चुका है मेरे को, लेजेंडरी। एंड पैट्स वाले सेक्शन में चलते हैं जल्दी से, देख सकते हैं। एंड अभी मेरे पास 3 विन है, इससे भी खोल लेते हैं, फिर चलते हैं पैट वाले सेक्शन। एंड कॉमन मिला है यार, ये कौन सा मिलता है? कॉमन। अच्छा पकड़ाना रॉब्लॉक्स, बताऊं वरना तेरे को एपिक मिल चुका है। कोई बेस्ट करते हैं और अभी मेरे पास इतने अच्छे पैट्स आ चुके हैं। जो कि पीछे मैंने देख आई सकते हैं होप आपको इस ये वाला वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा मजा आ रहा होगा। और मेरी 7 की स्पीड भी हो चुकी है, मजा आ रहा है। तो वीडियो को लाइक शेयर देख सकते हैं गाइस, चैनल इसे को भी मैं सब्सक्राइब कर स्पीड दो से एंड कट कर कमेंट पा रहा बॉक्स हूँ। में ये बता देख सकते देना हैं, ये कि पार्ट 2 जितना चाहिए या नहीं। छोटा सा गाइस प्रो प्लेयर है ना, गेम भले ही ना देख आता हो, सकते हैं, ये लेकिन छोटा सा वर्ड था। मैदान में उतरे ना हिला डालेगा। ये यस पूरा का गाइस, इस पूरा तरह की अपन प्रो कंप्लीट कर गेम चुका प्ले है। जाने तो वाली है नेक्स्ट मेरे इस वीडियो के चैनल अंदर अगर पर। आपको इसका हाँ पार्ट गाइस 2 बहुत चाहिए मेहनत लगती है तो एडिटिंग करने कमेंट में, कीजिए। तो तो ओके बाय, आज की वीडियो के लिए इतना ही, और बाय और लाइक शेयर बाय। आज की वीडियो इतनी ही होगी।